हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है साउंड ऑफ WH एंड GH इन द वर्ड्स। सबसे पहले हम लेंगे GH का साउंड। साउंड ऑफ GH एट द बिगनिंग और इन द मिड ऑफ अ वर्ड्स। GH का साउंड होता है घ, जैसे गोस्ट, योगर्ट एंड स्पेगेटी, अगर वो बिगनिंग में है या फिर मिड में है। सेकेंड है हमारा साउंड ऑफ GH एज अ फ एट द एंड ऑफ वर्ड। अगर लास्ट में सिर्फ GH है तो काफी बार उसका साउंड फ की तरह साउंड ले जाता है, जैसे कफ, इनफ, रफ, लाफ एंड टफ। देखिए, साउंड ऑफ GH विथ T और विथ I। जब आगे IGHT ऐसे होता है तो यहाँ पे GH का साउंड साइलेंट रहता है और I और T का साउंड लेते हैं, लेकिन यहाँ पे I का साउंड E नहीं लेके I ही लेते हैं। यहाँ पे हो जाएगा आइट। जैसे E के साथ मिलके ये 8 हो गया। SIGHT साइट, राइट, फ्लाइट, नाइट एंड ब्राइट। सिमिलरली साउंड ऑफ OUGHT और AUGHT, यहाँ पे भी GHT मतलब यहाँ पे भी GH का साउंड साइलेंट रहेगा और OU का साउंड होता है ऑट हो जाएगा, ऑट। जैसे बॉट, फॉट, सॉट, ऑट, ब्रॉट, फ्रॉट, टॉट एंड कॉट। अभी आपने देखा था कि GHT जब होता है तो उसका साउंड में GH का साउंड साइलेंट रहता है, लेकिन जब लास्ट में सिर्फ GH है तो काफी बार उसका साउंड फ हो जाता है और काफी बार बिल्कुल साइलेंट हो जाता है। जैसे हाय, साय, आप उसका साउंड लास्ट में ह जैसे साउंड करता है वैसे भी हो सकता है, हाय, साय, दो, डो, थ्रो एंड थोरो। तो देखिए लास्ट में बिल्कुल GH का साउंड साइलेंट की तरह नहीं आ रहा, हल्का सा ह वाला साउंड आ रहा है इसमें। अब तक मैंने आपको GH के साउंड बताए जो कि बहुत अलग अलग तरीके से उसको यूज किया जाता है। अब नेक्स्ट है हमारा साउंड ऑफ WH। WH का साउंड वह होता है, वह भी नहीं होता, वह। जैसे वॉट, वैन, वेयर, विच, वाई, विप, whisper, whisk, wheel, wheel, wheat, whistle and whirlpool। अब देखिए यहाँ पे व नहीं हो रहा है, whistle, wheat। देखिए हल्का हल्का ह का साउंड साथ में आता है तो वह साउंड होता है, व नहीं होता इसका साउंड। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। थैंक यू।